हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल। मैंने आप लोगों से कहा था कि मैं अगली वीडियो में आप लोगों को स्लाइम बनाना सिखाऊंगी, तो मैं फिर से आ गई हूँ। तो उसके लिए आपको सबसे पहले क्या चाहिए? वाटर, फेविकॉल, एक कटोरी, दूसरी कटोरी में आपको एक एक्टिवेटर डालना है और यहाँ पर कलर भी है जो ऑप्शनल है। अगर आपको लेना हो तो लीजिए। तो आपको सबसे पहले अपने इस बाउल में फेविकॉल डालना है। अब हमने इसको डाल दिया है। अब हम इसमें जितना आपने फेविकॉल लिया है उतना ही वाटर लेना है। अब आपको इसको मिलाना है। अब हमने इसको मिला लिया है। अब आपको जो कलर चाहिए आप उसको लीजिए। मैंने यहाँ पर येलो लिया है। आपको नहीं भी लेना है तो भी मत लीजिए। हमने इसमें येलो डाला है। अब आपको इसको मिक्स करना है कलर को। मिक्स कर लीजिए। और अब आपको इसमें एक्टिवेटर डालना है। अगर आपको एक्टिवेटर बनाना नहीं आता है तो हमने पहले भी एक वीडियो डाली थी, उसमें हमने बता रखा है कि एक्टिवेटर कैसे बनाते हैं। सो देखिए, एक्टिवेटर डालते ही इसमें क्या ग्लो आ गया है और यह बनना शुरू हो गई है। इसको मिक्स करिए। सब हमने इसको अच्छे से मिक्स किया और अब देख सकते हैं कितनी अच्छी जिगली स्लाइम बनी है। ये देखिए कितनी सुंदर बनी है। सो दैट्स माई वीडियो। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो इस वीडियो को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। थैंक यू।